जो इसका 2 नंबर का है, 2 नंबर इंजेक्टर है, उसकी कंडीशन है ये। गाइस हमारे पास है ये टाटा की हैरियर और गाड़ी के अंदर आप देख सकते हो सेकंड लाइट आ रही है, गाड़ी के अंदर आ रही है और गाड़ी स्टार्ट है हमारी और इसमें चक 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 की आवाज़ आ रही है। आप एक बार साउंड नोट करो गाड़ी का। गाड़ी का साउंड नोट करो एक बार। और गाड़ी बेस कब मार रही है, आप देख सकते हो धुआं आ रहा है। ठीक है, गाड़ी बेस मार रही है, इंजन का ब्रेक मार रहा है। आप देख सकते हो इंजन ब्रेक मार रहा है। ऑयल के भी चेक लिया गाड़ी को एक बार बंद करते हैं और ये कवर इसका हटा के देखते हैं कि आवाज़ कहाँ से आ रही है। ठीक है दोस्तों, तो आप देख सकते हो दोस्तों ये पूरा काला काला हुआ पड़ा है, तो इसका शायद इंजेक्टर में से आ रहा है धुआं, मेरे को ऐसे लग रहा है। तो एक बार गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ और चेक करता हूँ। ठीक है दोस्तों, 5 पे तो सब सही है। तो दोस्तों ये आवाज़ यहाँ से आ रही है, यह इंजेक्टर का ही है। इसका जो एक इंजेक्टर है वो वीक हो गया, वहाँ से धुआं आ रहा है। तो अभी आपको पानी डाल के बता रहा हूँ। तो अब हम पानी डाल रहे हैं यहाँ बीच में। अब आप देख रहे हो जो इसका 2 नंबर का है, 2 नंबर इंजेक्टर है, उसकी कंडीशन है ये। आप अब देख सकते हो 2 नंबर का इंजेक्टर की। इसका 2 नंबर का इंजेक्टर है, वो खोल के अंदर से बोरिंग में साफ करनी पड़ेगी इसकी। कैसे पानी उड़ रहा है। ठीक है, और इसका हम काम का प्रोसेस दिखाएंगे आपको। और तो हम इसके काम में से करेंगे और अंदर से बोरिंग की सफाई करेंगे और इससे देखेंगे कि अंदर से कोई डैमेज थोड़ी हुआ है या फिर इसके अंदर वाटर डाल के इसको रिप्लेस करके फिर देखेंगे। ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों। थैंक यू। तो गाइज आप देख सकते हो हमने गाड़ी स्टार्ट कर दी है और हमारा आवाज़ आ रही थी, साउंड कर रहा था इंजन, वो साउंड भी बंद हो गया है। खोल ढक्कन खोल। अब आपको पानी डाल के दिखा रहे हैं, ये देखो। ठीक है, हमारी गाड़ी हो गई ओके और हम करा दें इसकी फिटिंग और गाड़ी कॉन्टैक्ट डन और टेस्ट ड्राइव करके दिखा दें आपको। ठीक है, फिर लेते हैं कस्टमर का रिव्यू। ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।